नमस्कार दोस्तों एंड हेलो एवरीवन। आशा कि आप सभी सुखी हैं और स्वस्थ होंगे। तो आप सबके लिए एक मेजर अपडेट है। आप सबको पता चल गया होगा कि CHSL 2022 की आपकी मेंस की आंसर कीज आ गई हैं, जो आपका एग्जाम हुआ था 26 जून को। एक ही शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ था, तो आपकी नॉर्मलाइजेशन तो नहीं होगी। आप आंसर कीज चेक कर सकते हो 4 जुलाई 6 बजे से लेके 6 जुलाई 6 बजे तक शाम के। एंड आप सबने चेक भी कर ली होगी, आई एम श्योर। एंड अगर आपके कोई क्वेश्चन रॉन्ग है, ऑब्जेक्शन कर रहे हैं, तो 100 रुपीज पर क्वेश्चन आप चैलेंज भी कर सकते हैं। बट मैं सजेस्ट करूंगा कि आप सभी जन मिलके अगर कोई क्वेश्चन रॉन्ग है तो उसे चैलेंज करो। ज़्यादा कैंडिडेट्स के रुपए ना लगें, ठीक है। तो कुछ एक कैंडिडेट्स भी अगर चैलेंज कर देंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। और रही बात कट ऑफ क्या रहेगी, उसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। ज़्यादा डाटा नहीं है तो ज़्यादा लंबी बात नहीं करेंगे उसके बारे में। कुछ और अपडेट्स भी हैं आपके DRDO का जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, स्किल टेस्ट होने वाला है आपका एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए या स्टोर असिस्टेंट के लिए, उसके बारे में बात करेंगे। या फिर आपका जो हरियाणा CET का अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे। तो आंसर कीज के बेस पे जो आपके मार्क्स बन रहे हैं, मेरे मित्र ने एक स्क्रीनशॉट शेयर किया है, उस बेस पे लगभग आइडिया लगाने की कोशिश करेंगे कि कितने कट ऑफ आपकी जा सकती है। देखते हैं एक बार वो भी। तो ये मेरे मित्र ने स्क्रीनशॉट शेयर किया है एंड इनके मार्क्स बन रहे हैं 160 सेक्शन 1 में, 99 सेक्शन 2 में। 160 आउट ऑफ 180 है ये आपके मैथ एंड रीजनिंग वाले सेक्शन में, एंड 99 आउट ऑफ 180 ये आपका इंग्लिश एंड GK वाले सेक्शन में। कंप्यूटर में इनके बने 25/45, तो एक क्वालिफाइंग था, क्वालिफाई हो गया है इनका। बट यहाँ पे मार्क्स इनके जो बन रहे हैं वो हैं 259। अब इस पर रैंक कितना बन रहा है वो भी देखते हैं। यहाँ पे ये कैटेगरी है इनकी SC, एंड 259 पे SC में कितना रैंक बन रहा है वो भी देखेंगे हम, कैटेगरी वाइज रैंक आपका, एंड ओवरऑल रैंक कितना बन रहा है वो भी देखते हैं। तो ये आपका टोटल रैंक शिफ्ट रैंक है। एक ही शिफ्ट है तो ओवरऑल रैंक यही रहेगा 2628 बटे में 6098। लगभग 6100 कैंडिडेट्स का डाटा है ये, 6100 कैंडिडेट्स का। तो इसमें अभी कुछ भी श्योर नहीं कह सकते। बट अगर हम UR की तरह देखें तो UR के सीट्स के लिए तो इनका रैंक काफी क्लोज कर चुका है। तो इस हिसाब से अगर हम UR की कट ऑफ की बात करें तो वो कितनी होगी। एंड कैटेगरी रैंक इनका बन रहा है 135 आउट ऑफ 843। तो कैटेगरी की आई थिंक इनकी वैकेंसीज ठीक ठाक होंगी 600-700 के आसपास, जब ये एग्जैक्ट आइडिया नहीं है। तो कैटेगरी रैंक देखा जाए तो 135 अभी तक काफी ठीक है। लेकिन जब पूरा 40,000 कैंडिडेट्स का डाटा होगा, या जितने भी कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं उनका डाटा होगा, तो काफी कुछ बदलेगा, ठीक है, काफी कुछ चेंज होगा उसमें। एंड एवरेज मार्क्स जो ये दिखा रहे हैं यहाँ पे अभी 252 अभी तक दिखा रहे हैं 6000 कैंडिडेट्स के डाटा में, ओवरऑल UR कैटेगरी में। एंड कैटेगरी वाइज जो आपके दिखा रहे हैं, कैटेगरी में इनके SC कैटेगरी में 236। तो SC कैटेगरी की मुझे ये लग रहा है कि 259 इनके मार्क्स हैं। बट इनके कुछ एक आध क्वेश्चन ऊपर नीचे भी होता है, या आपका वो डाटा भी जुड़ता है, तो इतना कट ऑफ तो जा ही सकता है कि 260 के अराउंड SC का तो रहेगा ही रहेगा। 259 है, हो सकता है इनका सिलेक्शन हो जाए। अभी चांसेस है कैटेगरी रैंक के अकॉर्डिंग, क्योंकि 843 कैंडिडेट्स हैं 6098 में से, जो कि SC कैटेगरी से हैं। बाकी भी रहे होंगे, ठीक है। तो ओवरऑल अभी देखने वाली बात ये होगी कि कितने ऐसे कैंडिडेट्स हैं SC के जो UR से क्वालिफाई हुए हैं, ST के, OBC के, जो UR स्टैंडर्ड्स पे क्वालिफाई हुए Tier 1 में, और जो Tier 2 में भी एज ए UR उन्होंने, और कैटेगरी वाइज तो आपका रहेगा बेनिफिट, तो वो एग्जाम दिया होगा, तो UR के मार्क्स भी बन रहे हैं, ठीक है। एंड कितने ऐसे होंगे जो सिर्फ और सिर्फ कैटेगरी से हैं, तो वो भी मैटर करेगा। अभी वो कैटेगरी रैंक दिखा रहा, हो सकता है इनमें से कुछ ऐसे कैंडिडेट 135 से अबव रैंक जिनका है जो UR से क्वालिफाई करें, तो चांसेस बनते हैं कि आपकी 255, 260, 265 के अराउंड कट ऑफ रह सकती है SC की। ST की थोड़ी और कम जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ इसे देखते हुए ऐसा लग रहा है कि 265 से ज़्यादा तो नहीं जाएगी, ठीक है। अब टाइपिंग में भी काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो क्वालिफाई करेंगे या नहीं करेंगे। मेरे मित्र का भी नहीं पता अभी तो ये क्वालिफाई कर पाएंगे या नहीं। तो SC कैटेगरी का लग रहा है कि 270 तो बहुत ज़्यादा हो गई, 262, 265 हो सकती है कट ऑफ। एग्जैक्ट डाटा तो कुछ भी हो सकता है। अभी जैसे ही पूरा आपका रैंक IQ पे या रैंक मित्रा पे जैसे डाटा कलेक्ट हो जाए कल या परसों में, उसके बाद ही बताया जा सकेगा। तो इतने डाटा भी यही कहा जा सकता है। एंड OBC आपकी EWS और जनरल की ये रैंक देखते हुए जनरल का तो लग रहा है आपका 280 क्रॉस कर जाएगा आपका कट ऑफ, ठीक है। 280 प्लस आप तक कट ऑफ जाएगा आराम से। 280, 290 भी क्रॉस कर सकता है, 290 भी क्रॉस कर सकता है आपका, ठीक है। ये क्योंकि 40,000 कैंडिडेट्स हैं एंड ये 259 मार्क्स पे, ये 259 मार्क्स पे आपका 2628 रैंक है, जो कि अभी बढ़ेगा कैंडिडेट्स का जो अमाउंट है।
तो 6 बजे तो आपकी आंसर कीज ही आई हैं और ये उन्होंने लगभग रात को 9 बजे चेक किया है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं अभी कितना आएगा कितना नहीं आएगा, जो भी डाटा आएगा उसके हिसाब से भी एक बार बात करेंगे कि कट ऑफ कितनी क्या रह सकती है। तो अभी के हिसाब से तो ये लगा कि 280 प्लस तो एटलीस्ट जाएगी एंड 290 प्लस भी हो सकती है वो, ठीक है, क्योंकि वैकेंसीज भी कम है। मेन पॉइंट ये है कि वैकेंसीज काफ़ी कम हैं, 4000 4,500 वैकेंसीज हैं आपकी, तो उसमें इतना बन सकता है आराम से कट ऑफ, ठीक है। 300 प्लस तो शायद ना जाए, 300 प्लस नहीं जाएगा, लेकिन 280 90 तो ज़रूर हो सकता है। और रही बात जो आपका रैंक है, आप कमेंट करके बताएं मार्क्स अपने, जो भी आपकी कैटेगरी है एंड जो भी आपका रैंक बन रहा है, रैंक मित्रा पे या रैंक IQ पे, ये दोनों पे सेम ही बन रहा है। तो ऐसा भी हो सकता है क्योंकि अभी रैंक मित्रा थोड़ा न्यू है एंड काफ़ी लोग कह रहे हैं रैंक मित्रा क्रेडिबल है, काफ़ी लोग कह रहे हैं रैंक IQ क्रेडिबल है। तो दोनों पे आप अपना रैंक चेक कीजिए। नॉर्मलाइजेशन का कोई सीन है ही नहीं इसमें कि नॉर्मलाइजेशन में कोई डाउट आए कि इतना हो सकता है या इतना नहीं हो सकता। जो रैंक है आपका 100 रैंक है। कैटेगरी वाइज रैंक चेक कीजिए अपना, शिफ्ट वाइज रैंक चेक कीजिए और मार्क्स कितने वो कमेंट करिए अपने, ठीक है। उससे आपका आइडिया लगाया जा सकता है कि कितना आपका चांसेस बनते हैं सिलेक्शन के। आशा करते हैं कि रैंक IQ पे या रैंक मित्रा पे लगभग 20,000 कैंडिडेट्स का तो एटलीस्ट डाटा कलेक्ट हो जाए, क्योंकि 20,000 कैंडिडेट्स तो ऐसे होंगे जिन्होंने सीरियसली एग्जाम दिया है मेंस, क्योंकि जो भी क्वालिफाई किए हैं ज़्यादा कट ऑफ गई है, यहाँ पे कम कट ऑफ तो गई नहीं है कि कोई भी ऐसे क्वालिफाई किया होगा। तो जो भी किसी भी कैटेगरी से हो तो अच्छी खासी मेहनत से हुए हैं एंड उसमें काफ़ी लोग एग्जाम भी देंगे। अब इसमें ये भी हैं जैसे मैं हूँ जो CGL से सिलेक्ट हुए हैं, या काफ़ी ऐसे हैं जिन्होंने किसी और एग्जाम सिलेक्ट हुए हैं, उन्होंने स्किप किया होगा ये, ठीक है, जो अच्छे मार्क्स स्कोरिंग थे। तो पॉसिबिलिटीज हैं कि आपका हो जाना चाहिए एंड अटेंडेंस कितनी गई है उसका भी अभी आइडिया नहीं है। तो इसी तरह आपकी अगर 280 290 UR की जा रही है तो EWS की 5-5 10-10 नंबर आप OBC कम कर लीजिए। SC ST आप बता ही दिया है कि 260 के राउंड हो सकती है एंड ST 250 255 कुछ भी हो सकती है, क्योंकि जनरल में और SC में काफ़ी गैप रहेगा, ये क्लियर हो गया है कैटेगरी रैंक से, ठीक है, सेम मार्क्स पे। और रही बात PWD कैटेगरीज की तो उनका थोड़ा टफ रहेगा, एक बार अपना कैटेगरी में रैंक चेक कीजिए उसके बाद ही बात करेंगे। अब कुछ और अपडेट भी देख लेते हैं। तो DRDO का जो आपका एडमिन एंड अलाइड पोस्ट थी उनके लिए जो एग्जाम हुआ था Tier 1, उनके बाद आपके Tier 2 हो रहे हैं, ठीक है। एंड इसमें आपके एग्जामिनेशन के लिए जो आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसके एडमिट कार्ड आ गए हैं, इंस्ट्रक्शन भी आए हैं कि क्या क्या आपका होने वाला है। इंस्ट्रक्शन के लिए एक सेपरेट वीडियो आएगी, अभी सिर्फ इतना ही है कि आपके एडमिट कार्ड आ गए हैं। मेरा भी है ये एग्जाम एंड टाइपिंग मैं जरूर दूंगा क्योंकि लोकेशन का भी पता नहीं PSM क्या मिलने वाली है। तो देखते हैं इसमें टाइपिंग कैसा होता है कैसा नहीं। तो आप इस लिंक पे जाएंगे तो नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा एंड नेक्स्ट पेज पे आपको अपनी डिटेल्स डालनी होंगी। ऐसे आप प्रोसीड कीजिए, देन यस Tier 2 एग्जामिनेशन एडमिट कार्ड सिलेक्ट पोस्ट कीजिए, जो भी आपकी पोस्ट है, ठीक है। इसमें फॉर स्टोर असिस्टेंट 701 सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पे आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, देन कैप्चा कोड डालिए, सबमिट कर दीजिए। देन फाइनली आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, शो कर जाएगा कहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर आया कहाँ पे नहीं। जैसे मेरा मुंबई में मेरा Tier 1 हुआ था, बट मैंने सेकंड प्रेफरेंस आपका दिल्ली भी डाला था। मुंबई में एग्जामिनेशन सेंटर नहीं है शायद टाइपिंग के लिए इनका कोई भी, एंड दिल्ली में ही मेरा होगा, तो उसी बहाने मैं घर भी हो आऊँगा। अब बात कर लेते हैं हरियाणा CET के बारे में। तो हरियाणा CET का अपडेट ये है कि जिन पोस्ट में आपका PMT होने वाला है, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट, उनके कुछ मल्टीप्लाई में आपके कैंडिडेट बुलाए गए हैं, शायद 4 गुना बुलाए गए हैं एंड ये रहे उनकी डिटेल्स। तो मेरा भी इसमें नाम आया है और मैं सर्च भी करके दिखा देता हूँ आपको। 828, ठीक है। तो ये कैंडिडेट्स की लिस्ट है जिनका भी रोल नंबर इसमें मल्टीपल इसमें भी हो सकता है, क्योंकि 12 कैटेगरी के लिए आपकी ये लिस्ट है, ठीक है। वार्डर के लिए मेरा वार्डर में नाम है क्योंकि वैकेंसीज उसमें ज़्यादा थी एंड मेरे मार्क्स से लगभग 67.9 के अराउंड हैं, 68 के अप्रोक्स है मेरे मार्क्स। तो इस हिसाब से आपकी कट ऑफ बनाई गई है जो भी आपकी वैकेंसीज हैं। अभी देखते हैं कि कितने कैंडिडेट्स में क्वालिफाई हुए हैं कितना नहीं। मैं PMT तो नहीं दूंगा क्योंकि ये पोस्ट मैंने इसलिए डाल दी थी क्योंकि सारी पोस्ट ऑटोमेटिक शो कर रहा था जिसमें आप एलिजिबल हो, तो मैंने ओके करके सबमिट कर दिया था। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।